तो गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। और आज का वीडियो शुरुआत करते हैं। और आज मैं घर पे हूँ अभी तक, तो नहाया धोया और रनिंग करके आया। मैं सोचा रोज़ रोज़ क्या दिखाऊँ आपको रनिंग करते हुए। तो मैं गया तो पहाड़ पे, आप देख सकते हो इधर पहाड़ दिख रहा है ना, उधर तक गया था मैं। और वो पहाड़ से आया और अभी थोड़ा मम्मी पापा गए, मम्मी दूसरे किधर काम पे गए, पापा गाँव में गए, छोटा भाई दूसरे के इधर काम पे गया मिस्त्री काम, और मैं अकेला घर पे अभी तक खाना खाया नहीं। तो चलो खाना गिना खाते हैं और आज क्या बना है खाने में आपको दिखाते। चलो मैं ले चुका हूँ और देख सकते हो अब खाने में क्या बना है। ये रात की रोटी बची थी, इसको ये बना दिया कुटके, मराठी में इसको कुटके बोलते हैं, हरी मिर्ची, इसको फ्राई किया मम्मी ने। इधर है कढ़ी, दही की बनती है हमारे इधर कढ़ी। हमारे इधर मम्मी पापा दही की बनाते हैं, उसमें कुछ मिला हुआ नहीं है, सिर्फ नॉर्मल है। थोड़ा मिर्ची हल्दी और ये डाला हुआ रहता है। हमारे इधर मम्मी डालती है चने की दाल, तो दाल का मतलब पाउडर पीस के, तो ये डाला हुआ है इसमें। और ये दही देख सकते हो, देसी दही है भाई। ये आपको देसी दही है ना, सिर्फ हमारे गाँव में मिल सकता है। गाँव सिटी शहरों में तो सिर्फ मिलावटी मिलता है शहरों में। चलो कोई बात नहीं, उसकी तो अलग ही बात है। और अभी मैं खाना खा लेता दोस्तों, और थोड़ी देर बाद के बाद मिलता हूँ आपसे। मेरा क्या 10 मिनट में खाना हो जाएगा, तो मिलते 10 मिनट के बाद। तो दोस्तों बकरी ईगल को बांध दिया, इधर पाला के जल डाल दिया मम्मी ने। और मैं जा रहा अभी खेत में, क्योंकि थोड़ा मिर्ची है सूखा हुआ, तो उसको निकालने को बोला है मम्मी। तो जा रहा हूँ खेत में, चलो जाते हैं खेत में। और दोस्तों देख सकते हो मैं खेत में आ गया हूँ। और देखो मोहरी, मम्मी ने मोहरी निकल के रखी है। और ये पूरी सूख गई ना, ये गेहूँ मिला गई थी, गेहूँ से निकल के लाया और गेहूँ पूरा सूख गया है, देख सकते हो। अभी मशीन बुलाना पड़ेगा, काटना पड़ेगा। तो चलो अभी ये मिर्ची का खेत है और ये बैंगन का पेड़ को पेड़ नहीं कहलाओगे आप, इसको पेड़ों का राजा कहलाओगे तो कम नहीं पड़ेगा। ये बहुत पेड़ा है यार, इसमें ऐसा नहीं कुछ है, नहीं है इसमें भी, देख सकते हो बैंगन लगा हुआ है। ऐसा कुछ खेती है हमारा दोस्तों। अभी सिर्फ 2-3 महीने पूरा सूख जाएगा। तो चलो काम करते, आपको बता देता हूँ मेरे को क्या काम है आज। ये है ना, आप देख सकते हो ये मिर्ची का पेड़, इसको ऐसे उखाड़ना है, ऐसे उखाड़ के ऐसे जमा करके रखना है। तो चलो दोस्तों करते हैं काम फटाफट। अभी क्या है, बहुत टाइम लगने वाला है इसको, क्योंकि गीला भी नहीं किया रात को। चलो करते। तो दोस्तों इतना सारा उखाड़ लिया है, देख सकते हो, इतना निकाल दिया। वो देखो पीछे से लेके आए करके, देख सकते हो इतना निकाल दिया। और यहाँ का खेत बाकी है, देख सकते हो आप। अभी क्वालिटी थोड़ा लो हो रहा है, क्योंकि पेड़ी ऐसे है ना, जो कैमरे में अच्छे तरह से कैद नहीं हो रहे। पर देख सकते हो साफ की हुई जगह अच्छे से ये हो रही है, कैद हो रही है। ये देख सकते हो ऐसा कुछ निकाल दिया। मैं इधर से स्टार्ट किया था, इधर से उधर तक लेके गया, देख सकते हो। कम से कम 20-25 फीट निकाल दिया, और अभी बहुत निकालना है, देख सकते हो पूरा आपका खेत बाकी है। ये एक दिन तो नहीं होगा, धीरे धीरे निकलना पड़ेगा वो। तो चलो दोस्तों, देख सकते हो दोस्तों उधर बैल बांधे हुए हमारे, उनको लाना है और कुछ चारा पानी करना है, पानी पिलाना उनको। चलो जाते घर, पापा क्या बोल रहे देखते। तो दोस्तों मैं इधर आया थोड़ा घूमने के लिए, और मामू उनकी इंस्टाग्राम रील बनाने के लिए। वो मामा बोली मैं थोड़ा ये पानी गिनी पी के आता हूँ, तब तक तो तेरा वीडियो बना। ठीक है बोला। तो आप देख सकते हो इधर आया पहाड़ पे, ये देखो पहाड़ तो नहीं, पत्थर रखे इधर। और ये पत्थर है ना एक अजीबो गरीब है, क्योंकि इसमें से ठोकेंगे ना का आवाज़ चेंज होके आता है, सबका अलग अलग अलग। और ये अलग नहीं है, बहुत है सारे, को दिखाता हूँ मैं आवाज़, इसलिए इससे बजाएंगे उनको। देख सकते हो अब यहाँ आवाज़ कैसे आती है। देखा, चमत्कारी पत्थर। और कोई ये इसका
लिखना पड़ेगा टाइटल थंबनेल, चमत्कारी पत्थर, वो भी महाराष्ट्र में। देखो उनका भी अलग अलग आता है। तो चलो दोस्तों, ये होता रहता है। अगर ये वीडियो कैसा लग रहा है आपको बताओ। चलो अभी इंस्टाग्राम रील बनाते हैं और थोड़ी देर के बाद मिलते हैं घर पे जाके। जाना पड़ेगा घर पे अभी फटाक से। तो दोस्तों इधर रील शूट हो गए हमारी 3-4 और अभी हम जा रहे हैं रूम पे। और ये मामू जो हमारे, इन्होंने शूट किया और इंस्टाग्राम पे बहुत फेमस हो गए ये मामू आजकल, क्योंकि इनके रील बनाने के लिए हम आते हैं इधर। तो आपका इंस्टाग्राम में इनका लिंक मिल जाएगा, उनको जाके फॉलो कर सकते हैं। उनका नाम है गुरु। तो ये देख लो मामा जी हमारे, तो फॉलो जरूर करना मामा को। शेयर करो। हाँ, तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और सब चारों तरफ वायरल कर दो मामा जी को, कमेंट करो। हाँ। तो दोस्तों अभी निकल गए घर के लिए, टाइम बहुत हो गया, बनाया नहीं अभी, टाइम नहीं हुआ, फिर भी जा रहे हैं। देख सकते हैं रास्ता ऐसा कुछ बना है। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करो, कमेंट और फॉलो करो। स्टेबलाइज में जबरदस्त है। देख सकते हैं दोस्तों, इधर आगे शनिदेव का मंदिर है ना, लोग दर्शन लेने के लिए गए थे। आजादी सोडून 2-1 सप्ताह दूर से शनिदेव का मंदिर है हमारा। बहुत सारे लोग आगे बैठे हैं। दोस्तों ऐसा रास्ता है हमारे घर जाने के लिए, और ये पहाड़ पे सुबह में रोज आता हूँ, आपको पता ही है, देख सकते हो। और ऐसा कुछ जंगल है, जंगल में बाहर आ गया और रील बनाया तो सब जंगल में। तो दोस्तों मैं फिर से खेत में आ गया और अभी काम वही करना है, मिर्ची को उखाड़ना है। और मैं दोपहर को उनके पास गया, थोड़ा मामा के पास, अपने मामा है वो, इसका मतलब सगे नहीं, जो गाँव में होते हैं ना अड़ोस पड़ोस के, जैसे वैसे मामा है वो। उनको 2-3 इंस्टाग्राम रील बनाया, घर आ गए, खाना कीना खाया। और अभी इसको उखाड़ते हैं यार फटाफट। अभी सुबह 2 उखाड़े थे, ये एक और ये एक, और अभी बहुत सारा काम बचा है। तो चलो दोस्तों वो काम निपटा लेते फटाफट। और ये भी देख सकते हो अक्का खेत बाकी है। तो दोस्तों देख सकते हो, मैं अभी दूसरा ये लेके गया था उधर बेड, और ये लेके आया उधर से, उधर देख सकते हो इधर बचा है। और कुछ नहीं, अभी इतना निपटा लेते फिर जाएंगे घर। और कुछ एडिटिंग किटिंग बाकी थोड़ा बहुत कुछ, तो उसको भी निपटा लेंगे। तो चलो इसको निपटा लेते फटाफट। और दोस्तों ये हमारे धनिया, इसको है ना ऐसे निकाल के, ये बहुत बड़े बड़े हो गए, ऐसे निकल के उसको खा भी सकते। धनिया ये खा भी सकते हो। अरे मेथी बहुत बड़े बड़े, उसको फूल निकले, देख सकते हो फूल निकला है, इसका धनिया का फूल निकला है। और आगे है मूली, मूली देखो कितना बड़े हो गए। ओ भाई साहब, देख रहे हो ना हमारी मूली, सकते हो बहुत लगा रखा मम्मी ने। तो अभी नज़दीक आ गया, और ये पेड़ देख सकते हो, उसको फूल लग गया अभी। ये फूल किसका है? पलस का है। पलस नहीं पता तो नाम सर्च कर सकते हो। अभी इसको ये आ रहा है ना होली, तो वो फूल का हम रंग बनाते हैं, उसका वीडियो आने वाला है, आप देखते रहना। ये फूल का रस बनाते हैं। तो दोस्तों कुएं पे आ चुके हैं, और कुएं देख सकते हो आप, पानी देखो, पानी का धार लग गया इधर, देख रहे हो। ये पानी में हम तैरते भी, अभी बहुत गहरा पानी, कम से कम 17-18 फीट नीचे पानी गहरा। और ये आज पानी क्यों आ रहा है, इधर चाचा ने ये मक्का खेत है उसमें पानी दिया ना, तो पानी में ज़मीन से नीचे जाके इधर से आ रहा है पानी, देख सकते हो। देखो इधर
ये और मोबाइल जो इसको भी एडिटिंग करेंगे इसमें से। चलो चलो, ये हमारा कापूस देख सकते हो, इधर कापूस रखा हुआ है। इधर से छत जाने का रास्ता, इधर बाथरूम, नहाने की जगह, इधर पानी जो अभी बहुत चिल्ड है, बहुत ठंडा है। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो इधर ही रखते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र, बाय।